फाइनली फ्रेंड गाड़ी हमारी रेडी हो गई, कस्टमर आ चुके हैं। भाई गाड़ी को स्टार्ट करना, आप गाड़ी को स्टार्ट करो। हो गई ना एक किक में स्टार्ट। पहले स्टार्टिंग में भी प्रॉब्लम आ रही थी, अब साउंड सुन सकते हैं गाड़ी का। साइलेंसर पे हाथ लगा रखा, देख सकते हैं, अब साउंड सुन सकते हैं पहले किस तरीके का आ रहा था। बाकी फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।